सरदार बीबी अस्पताल इलाके का पहला अस्पताल जहां तमाम अमराज का इलाज जदीद तरीन सहूलियात और स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स की जेर निगरानी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम डॉक्टर मोहम्मद हामिद नासिर है। मैं सरदार बीबी हॉस्पिटल फ़िरोज़वाला एज ए कंसल्टेंट फ़िज़ियोथेरेपिस्ट यहाँ पे काम कर रहा हूँ। तो मेरे पास अब ये जो पेशेंट आए हैं, इनका ओवरहेड एक्टिविटी का जो है ना ज़्यादा वर्किंग कंडीशन है। तो इनको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस था। तकरीबन 1 महीने से इन्होंने मुख्तलिफ़ जगहों से इलाज करवाया है। तो इनको ये बकौल इनकी ज़ुबानी के इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ा। तो अभी हम देखते हैं 5 से 6 दिन ट्रीटमेंट करवाया। तो इनकी ज़ुबानी हम इनसे ही पूछते हैं कि इनको ट्रीटमेंट करवा के ये कैसा फ़ील कर रहे हैं और कहाँ कहाँ से इन्होंने ट्रीटमेंट कराया और ये कहाँ से आए हैं। मेरा नाम लतीफ़ हुसैन है। मैं रावी टूल प्लाजा कामरान पार्क शाहदरा से आया और मुझे ये सर्वाइकल पेन था। तकरीबन महीना डेढ़ हो गया था। तो पेन किलर खा रहा था, उससे मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। तो गंगाराम भी गया, एक मुजरा साहब के पास गया, प्राइवेट डॉक्टर के पास भी गया, कोई मसला हल नहीं हो रहा था। मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने सरदारा बीबी हॉस्पिटल के अंदर भेजा। इन्होंने कहा कि इधर फिजियोथेरेपी के डॉक्टर हैं हामिद नासिर साहब, उनके पास आप एक दफ़ा चक्कर लगाएं। तो मैं रात को उन्होंने बताया, अगले दिन ही मैं इनके पास आ गया। तो तकरीबन 6 दिन मैंने ना कंटिन्यू अपना ट्रीटमेंट करवाया। तो मैं तकरीबन काफ़ी हद तक ठीक हो गया, तकरीबन 90% ठीक हो गया। तो थोड़ा सा रह गया, अभी वो इलाज जारी है मेरा और मुझे काफ़ी मैं बेहतर महसूस कर रहा हूँ।